अब हम लोग आ जाएंगे जिसमें कि एक से ज्यादा कांस्टेंट है, एनएलपीपी जिसमें एक से ज्यादा कांस्टेंट है। देखो, नाउ लेट अस कंसीडर द एनएलपीपी इन्वॉल्विंग मोर देन वन कांस्टेंट। लेट द प्रॉब्लम बी ऑफ मैक्सिमाइजिंग और मिनिमाइजिंग जेड इक्वल टू एफ एक्स, एक्स बिलोंग्स टू आर एन, सब्जेक्ट टू द कांस्टेंट्स एच आई एक्स इक्वल टू जीरो, एक्स ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, फॉर आई इक्वल टू वन टू सो ऑन एम। मीन्स वन टू सो ऑन एम, इसका मतलब एम कॉन्स्टेंट्स हो गए। इंट्रोड्यूसिंग द एम लैग्रेंजे मल्टीप्लायर्स, जब एम कॉन्स्टेंट है देन वी विल नीड एम लैग्रेंजे मल्टीप्लायर्स, लेमडा वन लेमडा टू सो ऑन लेमडा एम। देन द लैग्रेंजियन फंक्शन इज एल एक्स लेमडा इज इक्वल टू एफ एक्स माइनस समेशन आई इक्वल टू वन टू एम लेमडा आई एच आई एक्स। ये हमारा हो गया लैग्रेंजियन फंक्शन। ऑब्वियसली एम इज लेस देन एन। द रीडर may verify that the equations del L by del x j is equal to 0 for j equal to 1 to so on n, j number ये variables के लिए है, and del lambda by del L by del lambda is equal to 0 for I equal to 1 to so on m. Yield the necessary conditions for stationary points of fx. तो इन दोनों को हमें निकाल लेना होगा, इनसे equations को solve करेंगे तो हमें स्टेशनरी पॉइंट्स मिलेंगे। दस द ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एफ एक्स सब्जेक्ट टू एच एक्स इक्वल टू जीरो इज इक्विवेलेंट टू द ऑप्टिमाइजेशन ऑफ एल एक्स लैम्डा। वी स्टेट हियर द सफिशिएंसी कंडीशंस फॉर द लैग्रेंजे मल्टीप्लायर मेथड ऑफ स्टेशनरी पॉइंट ऑफ एफ एक्स टू बी ए मैक्सिमा और मिनिमा विदाउट प्रूफ। For this, we assume that the function Lx lambda fx and hx all possess partial derivatives of order and 1 and 2. दो order तक का चाहिए, because यहाँ पर हमको del 2 करना पड़ेगा. With respect to the decision variables x1, x2, so on, xn. Let v is equal to del 2 Lx lambda by del x, xi, del xj be the matrix of second order partial derivatives of Lx lambda. With respect to decision variables, तो ये n by n matrix है। U is equal to h i j m by n, where h i j x is your del h i x, del x j i equal to 1 to so on m, j is equal to 1 to so on n। इसका एक example से ये इन दोनों का concept clear हो जाएगा। Define the square matrix h b is equal to square matrix है, this O is your null matrix, m by m type, m is number of constant m has, so it is m by m type, this is U, m by n type matrix, and this is U transpose, जो U होगा उसी का transpose हो गया, and this is V, n by n matrix, and the whole matrix is m plus n by m plus n type matrix, where O is an m by m null matrix, the matrix HB is called the bordered Hessian matrix. Then the sufficient conditions for maximum and minimum stationary points are given below. देख ले हम लोग क्या है conditions, और उस पे based एक example देख लेंगे। Let x naught lambda naught for the function L x lambda be its stationary points. ले मान लो ये stationary point है, and let h b naught be the corresponding bordered Hessian matrix. और एक्स नॉट और लेमडा नॉट के लिए हमें पीछे जो मैट्रिक्स बॉर्डर हेसियन मैट्रिक्स देखे थे उसका वैल्यू है एच बी नॉट कंप्यूटेड एट दिस स्टेशनरी पॉइंट। देन एक्स नॉट इज ए, दो पार्ट है ए और बी। फर्स्ट है कि मैक्सिमम पॉइंट होगा एक्स नॉट इफ स्टार्टिंग विथ प्रिंसिपल माइनर ऑफ ऑर्डर टू एम प्लस वन, एम नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट्स है तो ऑर्डर टू एम प्लस वन का हमें प्रिंसिपल माइनर लेना पड़ेगा। The last n minus m principal minors of HB naught form an alternating sign pattern starting with minus 1 to the power m plus n. Pahla and second B minimum point hoga x naught if starting with the principal minor of order 2m plus 1, the last n minus m principal minors of HB naught have the sign of minus 1 to the power m. So, is pe hum log let us see one example based on this concept. Solve the non-linear programming problem. Optimize z equal to 4x1 square plus 2x2 square plus x3 square minus 4x1 x2. देखो ये non-linear function है.
subject to the constraints x1 plus x2 plus x3 equal to 15 and 2x1 minus x2 plus 2x3 is equal to 20. और यहाँ पे दो हमारे पास कॉन्स्टेंट्स हैं, इक्वेलिटी कॉन्स्टेंट्स। सीधी सॉल्यूशन, हियर वी हैव एफ एक्स इज योर 4x1 स्क्वायर प्लस 2x2 स्क्वायर प्लस x3 स्क्वायर माइनस 4x1 x2, h1x हो जाएगा x1 प्लस x2 प्लस x3 माइनस 15 एंड h2x विल बी 2x1 माइनस x2 प्लस 2x3 माइनस 20। यहां से कंस्ट्रक्ट द लैग्रेंजियन फंक्शन, लैग्रेंजियन फंक्शन एलेक्स लैम्डा क्या हुआ, एफ एक्स माइनस लैम्डा वन एच वन एक्स माइनस लैम्डा टू एच टू एक्स, तो इट इज फोर एक्स वन स्क्वायर प्लस टू एक्स टू स्क्वायर प्लस एक्स थ्री स्क्वायर माइनस फोर एक्स वन एक्स टू माइनस लैम्डा वन टाइम्स एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस एक्स थ्री माइनस फिफ्टीन एंड माइनस लैम्डा टू टाइम्स टू एक्स वन माइनस एक्स टू प्लस टू एक्स थ्री माइनस ट्वेंटी। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ एच वन, दिस इज एच टू। The stationary point x naught lambda naught is thus given. The following necessary conditions क्या हो जाएंगे? Del l by del x1 आपको निकालना पड़ेगा, means इसको differentiate करिए with respect to x1. So this is your 4 to the 8. 8 x1 हो जाएगा minus 4 x2. देखो 8 x1 minus 4 x2 और यहाँ से minus lambda 1 and minus 2 lambda 2. ये आ गया equal to 0. और इसको डिफरेंशिएट करें विद रिस्पेक्ट टू एक्स टू पार्शियली, सो इट इज फोर एक्स टू माइनस फोर एक्स वन, ये हो गया माइनस लेमडा वन प्लस लेमडा टू इक्वल टू जीरो हो गया। फिर इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स थ्री करें, सो टू एक्स थ्री माइनस लेमडा वन प्लस टू माइनस टू लेमडा टू, टू एक्स थ्री माइनस लेमडा माइनस टू लेमडा टू इक्वल टू जीरो एंड डेल एल बाय डेल लेमडा वन लेंगे तो एक्स वन प्लस एक्स टू प्लस एक्स थ्री माइनस फिफ्टीन, यहाँ माइनस साइन इक्वल टू जीरो and del l by del lambda 2 will be minus 2x1 minus x2 plus 2x2 minus 20 equal to 0. अब ये पांच इक्वेशन है x1 x2 x3 lambda 1 lambda 2 में और पांच हमें अननोन है, तो इनको सॉल्व करने के बाद हमको x1 x2 x3 and lambda 1 lambda 2 की वैल्यूज हमें मिल जाएंगी। देखो वैल्यूज क्या आ रही हैं, द सॉल्यूशन टू दीस साइमल्टेनियस इक्वेशंस यील्ड्स एक्स नॉट इक्वल टू एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री, तीन वेरिएबल है, इनकी वैल्यूज आएंगे 33/9 10/38 एंड लैम्डा नॉट इज इक्वल टू लैम्डा और लैम्डा टू, इसकी वैल्यू 40/9 एंड 52/9। इनको सॉल्व करके आप तुम लोग बहुत आसानी से निकाल सकते हो, ये कोई मुश्किल चीज नहीं है। नाउ वी विल इवेल्युएट द बॉर्डर्ड हेसियन मैट्रिक्स एट दिस सॉल्यूशन एक्स नॉट लैम्डा नॉट। देखो नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट्स हमारे टू हैं, नंबर ऑफ वेरिएबल्स हमारे थ्री हैं, तो बॉर्डर्ड हेसियन मैट्रिक्स हम बनाएंगे। ये हो गया बॉर्डर्ड हेसियन मैट्रिक्स, दिस इज यू और चूंकि दो कांस्टेंट है तो यू होगा 2/2 नल मैट्रिक्स 0 0 0 0। दिस इज एच वन एक्स को डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री, सो इट इज 1 1 1, एच टू एक्स 2 -1 2, इसका ट्रांसपोज मैट्रिक्स हमारा यहाँ पे आ गया तो 1 1 1 2 -1 2। और ये क्या है वी, v means l को हमें दो बार डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स आई एक्स जे, तो x1 x2 के रिस्पेक्ट में, x1 x3 के रिस्पेक्ट में, x1 x2 x1 x3 x2 x1 x2 x2 x3 x3 x1 x3 x2 and x3 x3, इनके रिस्पेक्ट में जब आप करिएगा डिफरेंशिएशन l को, देन यू विल गेट 8 -4 0 -4 4 0 0 0 2। अगर ये तुमको नहीं आ रहा है हेसियन मैट्रिक्स बनाना तो मुझे बोलना, मैं बता दूंगा, कम से कम एक का तो हम तुम्हें बता ही सकते हैं अभी कि आठ यहाँ पे कैसे आया। देखिए ये आपका है एल, डेल एल बाय डेल एक्स वन इज दिस वन, और आठ वहां पे कैसे आया, इसको फिर से हम एक्स वन के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे देन वी विल गेट 8, तो इसलिए 8 आ गया। फिर डेल एल बाय डेल एक्स टू है, इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स टू करेंगे तो हमें मिल जाएगा 4 एंड डेल एल बाय डेल एक्स थ्री को एक बार और एक्स थ्री के रिस्पेक्ट में करेंगे तो मिल गया हमें 2। तो वही वैल्यूज यहाँ पर हैं जो डायगोनल एलिमेंट्स हैं वी के, 8, 4 एंड 2। सिमिलरली दिस इज माइनस फोर कैसे आया देख लेते हैं एक बार, माइनस फोर आया कैसे है, हाँ ये डेल एल बाई डेल एक्स वन है, इसको हम एक्स टू के रिस्पेक्ट में करेंगे सो इट विल बी माइनस फोर आ गया। ये कौन आ रहा है इसका अननोन है, अपना नाम तक नहीं टाइप कर रहा है बेहुदा,
फिर इसी तरह से डेल एल बाई डेल एक्स वन को विद रिस्पेक्ट टू एक्स थ्री करेंगे तो हमें मिल जाएगा जीरो। तो फर्स्ट जो रो है उसमें एट माइनस फोर जीरो हो जाएगा मेरा। देखो इसमें एट माइनस फोर जीरो हो गया फर्स्ट में। सिमिलरली यू कैन इवेल्यूएट सेकेंड रो एंड थर्ड रो। तो के बाद है हमारा, हाँ तो दिस इज योर बॉर्डर हेसियन मैट्रिक्स। हियर सिंस एन इज इक्वल टू थ्री, एन मीन्स नंबर ऑफ वेरिएबल्स एंड एम इज इक्वल टू एम इज नंबर ऑफ कॉन्स्टेंट्स। देयरफॉर एन माइनस एम क्या हो जाएगा, थ्री माइनस टू मीन्स वन, और टू एम प्लस वन निकालिए तो टू इंटू टू प्लस वन मीन्स फाइव, फाइव हो गया। तो यही मैट्रिक्स को हमें कंसिडर करना है। दिस मीन दैट वन नीड्स टू चेक द डिटर्मिनेंट ऑफ एच बी नॉट ओनली एंड इट मस्ट हैव द साइन ऑफ माइनस वन टू द पावर, क्या था m, तो माइनस वन टू द पावर टू, तो साइन इसका क्या हो गया प्लस। नाउ सिंस डिटर्मिनेंट एच बी नॉट इज इक्वल टू 72, इसका डिटर्मिनेंट तुम लोग को निकाल लेना है, आसान है डिटर्मिनेंट निकालना, और ये आ रहा है 72 ग्रेटर देन जीरो, देयरफॉर एक्स नॉट इज ए मिनिमम पॉइंट। ये हम लोग पीछे जो कंडीशन देखे थे कि इसका साइन आ रहा है माइनस वन टू द पावर m मीन्स माइनस वन टू द पावर टू, तो ये क्या हो जाएगा मिनिमम पॉइंट हो जाएगा। तो एक्स नॉट हमारा हो गया मिनिमम पॉइंट। सो इन दिस वे दिस प्रॉब्लम इज सॉल्व। इसके बाद कुछ तुम्हारे एक्सरसाइज करने के लिए है, सॉल्व द फॉलोइंग नॉन लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स यूजिंग द मेथड ऑफ लैग्रेंजियन मल्टीप्लायर्स। ये है, इसमें सिंगल कॉन्स्टेंट का है नॉन लीनियर, दिस इज नॉन लीनियर विथ सिंगल कॉन्स्टेंट, नॉन लीनियर विथ सिंगल कॉन्स्टेंट, नॉन लीनियर विथ सिंगल कॉन्स्टेंट, नॉन लीनियर विथ डबल कॉन्स्टेंट। इसमें दो कॉन्स्टेंट है, इसमें दो कॉन्स्टेंट है। तो अभी जो हम लोग पढ़े हैं उसमें ये प्रॉब्लम 1317 और प्रॉब्लम 1318, इन दोनों को सॉल्व करना है। और इसके पहले जो पढ़े थे उनमें 1314, 1315, 1316 इनको सॉल्व करना है। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही है। अगर तुम लोग को किसी तरह का कोई डिफिकल्टी समझ में आ रहा है तो मुझे पूछो। यहाँ पर मेन है कि हेसियन मैट्रिक्स को निकालने में थोड़ा समझ मेहनत करना पड़ेगा, पर प्रैक्टिस करने से दैट कैन बी पॉसिबल।